Hello dear students, today we are going to start with the theme 2, writing and city life of class 11th C. Today's topic is the introduction of Mesopotamian civilization and its geography. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन का इंट्रोडक्शन और इसकी ज्योग्राफी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। थीम टू के अंडर ये हमारा टॉपिक है। थीम वन एज यू ऑलरेडी नो इज नॉट ए पार्ट ऑफ योर सिलेबस इन 2021। सो लेट फ्रेंड्स, देयर आर टू मोर सिविलाइजेशन वीर आर कंसिडर्ड एज द कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन ऑफ मेसोपोटामिया। फर्स्ट वन इज इंडस वैली सिविलाइजेशन एंड सेकेंड वन इज सिविलाइजेशन ऑफ द इजिप्टियंस। बट द मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन इज कंसिडर्ड एज द क्रेडल ऑफ सिविलाइजेशन। तो दैट इज वाई वी आर स्टडिंग दिस सिविलाइजेशन एज ए सिलेबस ऑफ क्लास 11th, क्योंकि इस सिविलाइजेशन में सिंपल सा जो एक टर्म यूज किया गया वो क्रेडल ऑफ सिविलाइजेशन, कि इस सिविलाइजेशन में हमें बहुत सारे इन्वेंशन देखने को मिलेंगे। दिस सिविलाइजेशन इज एसोसिएटेड विद लॉट ऑफ फर्स्ट इन ह्यूमन मैनकाइंड। दिस सिविलाइजेशन इज एसोसिएटेड विद लॉट ऑफ सच टाइप ऑफ इन्वेंशन विच आर वेरी ग्रेटफुल फॉर द ह्यूमन मैनकाइंड इन इज फ्यूचर। सो लेट्स स्टार्ट, वाट आर द सच टाइप ऑफ इन्वेंशन एंड वाट आर द सच टाइप ऑफ फैक्ट्स विच आर एसोसिएटेड विद दिस सिविलाइजेशन विच मेक्स दिस सिविलाइजेशन सच ए इम्पॉर्टेंट सिविलाइजेशन इन ह्यूमन हिस्ट्री। फर्स्ट इन ह्यूमन हिस्ट्री, द राइटिंग सिस्टम विच वर इन्वेंटेड इन मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, अराइजिंग ऑफ फर्स्ट सिटीज इन मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, दिस सिविलाइजेशन इज ऑल्सो एसोसिएटेड विद द इन्वेंशन ऑफ व्हील। Mesopotamian people bifurcate the time into hours, seconds and minutes. They started the domestication of animals. They introduced the proper agriculture system to human mankind. They were also associated with the invention of chariots. They invented first time wine and beer. They were also associated with the invention of first sailboats, introduction of mathematics is also associated with them. They were also associated with the astronomy. They associated with the first type of legal system and the punishment system. First libraries are also associated with Mesopotamian civilization. And last but not the least, they are also associated with the first type of schools. The schools which you are missing nowadays very lot. So friends, if we find out that in history Mesopotamian civilization is associated with 39 firsts, yani there are at least 39 things which are invented by the Mesopotamian peoples or which are started first time by the Mesopotamian people. The different examples, as we already discussed, some are, for example, they have started the tax reduction system, they have started the legal system, they have started the punishment system, they have bifurcated the time system. They also introduced the moral stories and moral values system. They also introduced the division of labor in the society. They were also associated with the first historians. This is the first civilization which used the bronze system. So it is also a bronze civilization. So these are a lot of things which are associated with this civilization. Now we will discuss about the timeline of this civilization. What is the timeline of these civilizations? Mesopotamia was ruled by four different empires. There are four different empires who ruled over the Mesopotamian region. First one is known as the Sumerian, second one is Akkadian, third is Babylonian, and fourth one is Assyrians.
टाइमिंग ऑफ सुमेरियंस आर 3500 BC टू 2300 BC, एकेडियंस 2300 BC टू 1900 BC, बेबीलोनियन इज द 1900 BC टू 1300 BC एंड असीरियंस आर 1300 BC टू 612 BC. इफ यू फाउंड आउट दीज थ्री एम्पायर्स वर डेवलप्ड इन द सदर्न रीजन, दे आर डेवलप्ड इन दिस सदर्न रीजन. इफ यू फाइंड आउट द मेसोपोटामिया, ईच सिस्टम हैज डायरेक्शन, तो दीज थ्री एम्पायर्स वर डेवलप्ड इन द सदर्न रीजन ऑफ मेसोपोटामिया एंड द लास्ट वन असीरियन वॉज स्टार्टेड फ्रॉम नॉर्दर्न साइड एंड देन इट डेवलप्ड इन द होल मेसोपोटामियन रीजन. तो दिस इज द टाइम लाइन ऑफ दिस सिविलाइजेशन. नाउ द मेसोपोटामियन कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन आर नंबर वन एज ऑलरेडी डिस्कस इंडस वैली सिविलाइजेशन, नंबर टू इज द सिविलाइजेशन ऑफ द इजिप्टियंस. इंडस वैली सिविलाइजेशन वॉज लोकेटेड इन द इंडियन सब कॉन्टिनेंट एंड द इजिप्टियन सिविलाइजेशन इज लोकेटेड इन द मॉडर्न डे इजिप्ट विच इज ऑल्सो नोन एज द मिस्र. इन मेसोपोटामिया आर्कियोलॉजिकल वर्क स्टार्टेड फ्रॉम 1840s. मेसोपोटामिया में जो आर्कियोलॉजी का काम है वो 1840 से शुरू हो गया था. फाइंडिंग्स फ्रॉम मेसोपोटामिया इज वेरी डाइवर्स एंड लार्ज. मेसोपोटामिया से आर्कियोलॉजिस्ट को जो भी फाइंडिंग्स मिली हैं, जो भी अलग अलग टाइप के ऑब्जेक्ट्स मिले हैं, वो बहुत ही डाइवर्स हैं और बहुत ज़्यादा संख्या में हैं. सच फाइंडिंग्स आर फॉर एग्जाम्पल देर आर बिल्डिंग्स फ्रॉम मेसोपोटामिया. हाउ लार्ज बिल्डिंग्स आर बिल्ड बाई द मेसोपोटामियन पीपल एंड इफ यू कंसिडर ऑल बिल्डिंग्स आर मेड अप फ्रॉम द ब्रिक्स, देर इज नॉट ए सिंगल स्टोन, ह्यूज बिल्डिंग मेड अप बाई ब्रिक्स ओनली. स्टेट्यूज यानी जो मूर्तियाँ जो मिली हैं यहाँ से, मूर्तियों में देखिए आप जो मूर्तियों बनाने वाले कलाकार ने कितनी बारीकी से काम किया है. तो इसीलिए मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन इज सच ए इम्पोर्टेंट सिविलाइजेशन फॉर ह्यूमन मैनकाइंड हिस्ट्री. ये देखिए दिस वन, दिस सिविलाइजेशन इज ऑल्सो एसोसिएटेड विद द फर्स्ट ऑफ वॉरफेयर. देखिए लड़ाई के इधर से को यहाँ भी उकेरा गया, लॉयन का शिकार, ऑर्नामेंट्स, ये कितने अच्छे से ब्यूटीफुल ऑर्नामेंट्स वर. दिस वन ऑल्सो ब्यूटीफुल ऑर्नामेंट, दीज ऑर्नामेंट्स आर मेड अप ऑफ गोल्ड. ग्रेवयार्ड्स, तो आर्कियोलॉजिस्ट फाउंड ए लॉट ऑफ ग्रेवयार्ड्स फ्रॉम दियर. दिस इज द कॉफिन, दीज आर डिफरेंट टाइप ऑफ ग्रेवयार्ड्स. नेक्स्ट वन टूल्स, कैन एनी वन टेल मी दैट व्हाट इज द विच टाइप ऑफ मेटल इज यूज्ड फॉर दीज टूल्स. इफ यू लुकिंग दीज टूल्स मे बी लुक्स लाइक एज ए आयरन इज यूज, बट मेसोपोटामियन पीपल वर नॉट फेमिलियर विद द आयरन मेटल. दीज ऑल टूल्स आर मेडअप फ्रॉम द ब्रॉन्ज विच इज ए मिक्सचर ऑफ कॉपर एंड टिन. Now look at them, wow, they are beautiful and the diverse type of tools they are using. The tools of different type and different size. Now these are the seals. If you find out the Mesopotamian seals were, this is the original size. ये जो cylindrical seal है, जो बेलनाकार जो shape इसको बोलते हो, ये उनकी seal की original size थी. ये बाद में उसको इसके चारों तरफ की pictures आपको यहाँ पर दिखाई गई है. Otherwise this is the shape of this seal. This one again, next seal again. Now we are finding out the reasons for the European interest, ki why the Europeans were so much interested in these civilizations, why the Europeans were so much keen about the findings of the Mesopotamian civilizations. The basic reason lies in the Bible itself. The first part of Bible, which is known as the Old Testament, has references to it. मतलब बाइबल का जो फर्स्ट पार्ट है ओल्ड टेस्टामेंट, उसमें मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन से रिलेटेड या इससे रिलेटेड कुछ इस प्रकार के रेफरेंस हैं, ठीक है, जिसके कारण यूरोपियंस वर इंटरेस्टेड इन दिस सिविलाइजेशंस. द बुक ऑफ जेनेसिस ऑफ द ओल्ड टेस्टामेंट, ओल्ड टेस्टामेंट्स का जो पार्ट है जिसको बुक ऑफ जेनेसिस के नाम से जाना जाता है, इट रेफर्स टू सीमार. वो सीमार के बारे में हमें एक रेफर देता है जिसका मीनिंग है सुमेर, और सुमेर का मीनिंग है एज ए लैंड ऑफ ब्रिक बिल्ड सिटीज़, कि एक ऐसा शहर जो कि ब्रिक से बना हुआ था, यानी कि एक ऐसी भूमि जिसमें शहर ब्रिक्स से बने हुए थे. तो
तो नॉर्मली आप मेसोपोटामिया की जितनी भी बिल्डिंग्स और मोनूमेंट्स देखोगे वो सारे के सारे दे ऑल आर बिल्ड फ्रॉम ब्रिक्स। देर इज़ नॉट ए सिंगल स्टोन इज यूज इन द बिल्डिंग्स ऑफ द मेसोपोटामिया। सो दैट इज़ वाई यूरोपियंस वर वेरी मच इंटरेस्टेड इन दिस सिविलाइजेशंस। द यूरोपियंस लुकड ऑन मेसोपोटामिया एज ए काइंड ऑफ एंसेक्टर लैंड। तो यूरोपियंस को लगता था कि ये एक तरह से उनकी पूर्वजों की भूमि है, यानी कि एक ऐसी भूमि है जहाँ पर बाइबल की रचना की गई थी। दैट इज़ वाई बाइबल्स हैव लॉट ऑफ रेफरेंसेज ऑफ दिस लैंड। बाय आर्कियोलॉजिकल वर्क दे वॉन्टेड टू प्रूव द लिटरल ट्रूथ ऑफ ओल्ड टेस्टामेंट। और आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स के द्वारा, आर्कियोलॉजिकल खोजों के द्वारा यूरोपियंस चाहते थे कि जो ओल्ड टेस्टामेंट में जो भी बातें लिखी हुई हैं उनको अक्सर से सत्य प्रूव किया जा सके। दैट इज वाई दे वर वेरी मच इंटरेस्टेड इन दिस सिविलाइजेशंस। फॉर एग्जाम्पल, ब्रिटिश म्यूजियम लॉन्च्ड ए कैंपेन इन सर्च ऑफ ए टैबलेट नरेटिंग द स्टोरी ऑफ द फ्लड मेंशन्ड इन द बाइबल। उदाहरण के लिए ब्रिटिश म्यूजियम के द्वारा इसीलिए कैंपेन की शुरुआत की गई थी। इस कैंपेन में उस टैबलेट की खोज की जानी थी जिसमें कि फ्लड की स्टोरी को पूरी तरह से नरेट किया गया था, जिसका कि बाइबल में वर्णन किया गया है, जिसको कि बाइबल के अंदर मेंशन किया गया है। तो दीज आर सम बेसिक रीजन्स व्हाई द यूरोपियंस वर सो मच इंटरेस्टेड, सो मच कीन अबाउट द फाइंडिंग्स ऑफ द मेसोपोटामियन सिविलाइजेशंस। सिंपल सा जो स्टोरी है जो बाइबल के अंदर दी गई है, कि बाइबल में स्टोरी ये बताती है कि शुरुआत में जो बेसिक कॉन्सेप्ट है बाइबल का, वो ये बताता है कि शुरुआत के अंदर जब अर्थ के ऊपर जो एग्जिस्टेंस है वो पूरी तरह समाप्त होने वाला था, तो गॉड हैं वो एक ह्यूमन बींग को चूज करते हैं जिसका नाम नोवा है। एंड गॉड ऑर्डर्ड हिम टू प्रिपेयर ए शिप। कि जब अर्थ के ऊपर भगवान उसे बताते हैं कि फ्लड आने वाली है, उससे बचाव करने का, ह्यूमन एग्जिस्टेंस को बचाने, क्रिएचर से अर्थ के ऊपर जीवन को बचाए रखने के लिए एक नाव बनाओ, तो नोवा अपनी मेहनत से एक इतनी बड़ी नाव को तैयार करता है। और उस नाव में नोवा उसके बाद सभी बर्ड्स, एनिमल्स और उन सभी के एक पेयर को वो वहाँ पे इनवाइट करता है उस नाव में आने के लिए। और जैसे ही फ्लड आती है, जैसे ही फ्लड के आने की शुरुआत होती है, रेनफॉल की शुरुआत होती है, तो नोवा सभी को अपने इस नाव के ऊपर सेल ऑन करता है, सभी को इस नाव के ऊपर शरण देता है, सिंगल पेयर ऑफ एवरी स्पीसीज। उसके बाद फ्लड आने के बाद सिंपल सा ये होता है कि स्टोरी में बोला गया कि जो नोवाज की जो आर्क है, नोवा की जो नाव है, उसके अंदर जो लोग हैं वो सेफ हैं, बाकी सभी लोग इस फ्लड में अपने एग्जिस्टेंस को खो देते हैं। और तो बाइबल की स्टोरी ये रिवील करती है कि नोवा की इस आर्क के कारण ही जो ह्यूमन बींग्स हैं या जो बाकी जो लाइफ का जो एग्जिस्टेंस है अर्थ के ऊपर वो बना रहा। तो गॉड ने एक तरह से नोवा को चूज किया इस पूरे सिस्टम के लिए, और उसी सिस्टम में नोवा की हेल्प से, नोवा की इस पूरे प्रोसीजर से हमारी अर्थ के ऊपर आज भी हम ह्यूमन बींग और बाकी जो लाइफ है उसका एग्जिस्टेंस हम देख पाते हैं। तो दिस इज द स्टोरी ऑफ नोवाज आर्क, जिसका मेंशन बाइबल के अंदर किया गया है। तो इसी स्टोरी से रिलेटेड एक टैबलेट है जिसकी खोज ब्रिटिश म्यूजियम के द्वारा यहाँ पे मेसोपोटामिया में की गई थी, कि इस प्रकार दे वांट टू फाइंड आउट सच टाइप ऑफ टैबलेट्स विच नरेट्स द स्टोरी ऑफ फ्लड विच इज मेंशन इन द बाइबल। सो अकॉर्डिंग टू दिस स्टोरी वी शुड ऑल थैंकफुल टू नोवा फॉर अवर टूडेज ह्यूमन लाइफ एंड ऑल द लिविंग बींग्स। के फर्स्ट पार्ट है ओल्ड टेस्टामेंट के बुक ऑफ जेनेसिस में सुमार का नाम लिखा गया, और सुमार का मतलब सुमेर है, और सुमेर का मीनिंग ये निकाला गया कि वो भूमि जहाँ पर शहर हैं वो ब्रिक से बने हुए थे। तो यूरोपियंस के लिए बहुत ही एनकरेजिंग फीचर था कि यहाँ पे एक ऐसा शहर उन्होंने खोज लिया था जिसमें कि ज़्यादातर मोस्ट ऑफ द बिल्डिंग्स आर बिल्ट अप फ्रॉम द ब्रिक्स। क्योंकि नॉर्मली एंशेंट टाइम की बिल्डिंग्स आप देखोगे तो उनमें स्टोन्स का बहुत ज़्यादा यूज है, ब्रिक्स का इतना यूज नहीं है। लेकिन यहाँ पे आप पूरे प्लेटफॉर्म से लेकर ऊपर तक बड़ी से बड़ी बिल्डिंग या इनकी आसपास की जो बाउंड्री है या चारद्वारी है, जो भी आप देखोगे, जो फेंसेज इन्होंने बनाई थी, सब कुछ सभी में इन्होंने ब्रिक्स का यूज किया है। तो दैट इज़ वाई द यूरोपियंस आर वेरी मच फैसिनेटेड अबाउट दिस सिविलाइजेशन। दिस इज ऑल्सो ए वॉल बिल्ट अप ऑफ टोटली ब्रिक्स, फाइंड आउट। देख रहे हो आप कितनी बड़ी बिल्डिंग है, जो कि पूरा का पूरा सारी की सारी बिल्डिंग यहाँ पे शुरुआत से लेकर बेस से लेकर ऊपर तक सभी में पूरा ब्रिक्स का यूज़ किया गया है। तो इसलिए मेरे आर्कियोलॉजिस्ट थे वो इतने ज़्यादा फैसिनेटेड थे इस सिविलाइजेशन के बारे में, और यूरोपियंस इसमें लगातार पूरा एफर्ट कर रहे थे कि इस ये वही जगह है जहाँ पर बाइबल को पहली बार लिखा गया हुआ, क्योंकि देर आर लॉट ऑफ थिंग्स विच आर मैच्ड विद द टेक्स्ट ऑफ बाइबल। नाउ वी आर डिस्कसिंग अबाउट द जियोग्राफी ऑफ दिस सिविलाइजेशन। द वर्ड मेसोपोटामिया इज डिराइव्ड फ्रॉम द टू ग्रीक वर्ड्स मीसोस एंड पोटामस। मीसोस का मीनिंग होता है आपका
टू, और पोटोमस का मीनिंग है मिडल। तो इस ग्रीक वर्ड की अगर मेसोपोटामिया वो सिविलाइजेशन है जो कि दो रिवर्स के बीच में स्थित थी, दो रिवर्स के मिडल में थी। तो दीज टू रिवर्स आर दैट कि दीज आर द माउंटेन रेंज विच आर लोकेटेड इन द नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ऑफ द मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, एंड फ्रॉम दीज माउंटेन रेंज दीज आर टू इम्पोर्टेंट रिवर्स आर ओरिजिनेटेड। नंबर फर्स्ट वन इज यूफ्रेटिस एंड सेकेंड इज द टिग्रिस। तो मेसोपोटामियन जो थी वो इन्हीं दो रिवर्स के बीच में थी। तो यानी कि ये जो बीच का पार्ट आप देख सकते हो ये सारा पार्ट ऑफ द मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन का एरिया है। ओके ये सिविलाइजेशन यहाँ पे इन दोनों रिवर्स के बीच में थी। तो मेसोपोटामिया जो वर्ड है वो सिंपल सा टू ग्रीक वर्ड से बना है, मीसोस और पोटामस। मीसोस यानी दो, पोटामस यानी मिडल, यानी कि दो नदियों के बीच की भूमि। तो इस प्रकार से दो नदियाँ हो गई यहाँ पे यूफ्रेटिस और टिग्रस। यहाँ पे ज्योग्राफी को जब कनेक्ट करने की कोशिश करो तो जितनी भी ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन है वो सभी की सभी किसी ना किसी रिवर के किनारे हैं। यदि इंडस रिवर, इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करो तो वो इंडस रिवर के किनारे है। यदि आप इजिप्टियन सिविलाइजेशन की बात करो तो वो नील नदी के किनारे है। और यदि चाइनीज सिविलाइजेशन की बात करें तो वो हमारी येलो रिवर के किनारे हैं। तो इस प्रकार से जितने भी ओल्ड सिविलाइजेशन है वो सभी किसी न किसी रिवर के आसपास अवेलेबल हुई है। तो उसका बेसिक सा रीज़न आप सोच सकते हो कि ह्यूमन बींग्स के लिए जो एकोमोडेशन सेटलमेंट्स के लिए दो चीज़ें ज़रूरी होती हैं, पहला वाटर और जिससे कि उनको ड्रिंकिंग फैसिलिटी और साथ में इरिगेशन फैसिलिटी दोनों अवेलेबल रहें। तो दैट इज़ वाई द प्रोमिनेंट सिविलाइजेशन एंड आर डेवलप्ड अलॉन्ग साइड द रिवर्स। जियोग्राफिकल फीचर ऑफ मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन यू फाइंड आउट दैट दिस इज द यूफ्रेटस रिवर एंड दिस इज द टिग्रस रिवर। दिस पार्ट इज द माउंटेनियस पार्ट जहाँ से ये दोनों रिवर्स का ओरिजिनेटर होता है, और इनके इन दोनों यूफ्रेटस और टिग्रिस रिवर के बीच का जो पूरा पार्ट है यही आपका मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है। जहाँ पे देखते हो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन की इंपॉर्टेंट सिटीज, ये इधर बेबीलोन है आपका, बेबीलोनिया के नाम से जो एम्पायर बाद में बना, ये उरुक सिटी, ये उर सिटी, ये असूर, असूर इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट इन मॉडर्न टाइम इन इन इराक इम्पोर्टेंट सिटी। दिस इज एन इम्पॉर्टेंट पार्ट, टिग्रिस रिवर, यूफ्रेटस रिवर, दिस इज द गल्फ ऑफ पर्शियन। और यहाँ पे रिवर जाते जाते यहाँ पे जो डेजर्टिक पार्ट है उस डेजर्टिक पार्ट में सबमर्ज होते होते पर्शियन गल्फ तक जा रही है। लेकिन यहाँ पे जब ये सबमर्ज होती है तो यहाँ पे वो आसपास के जो डेजर्टिक पार्ट है डेजर्टिक पार्ट में वो आपके स्वाम्पी एरिया को क्रिएट करती हैं। इस साइड में जब आप देखते हो तो ये मेडिटेरियन सी, यहाँ पे आपके इजिप्टियन सिविलाइजेशन, और ये सारा पार्ट है ये आपका पूरा स्पेशली डेजर्टिक पार्ट है। लेकिन इस डेजर्टिक पार्ट में इन रिवर्स के कारण है कि जो फर्टाइल जो ग्राउंड डेवलप हुआ जिसको हिस्ट्री में फर्टाइल क्रीसेंट बोलते हैं, अर्ध उर्व चंद्राकार हिस्सा, हिंदी में यदि बात करें तो अर्ध उर्व चंद्राकार हिस्सा द फर्टाइल क्रीसेंट जहाँ पर इस सिविलाइजेशन का निर्माण हुआ है। और ये इन दोनों रिवर्स के बीच में आपकी मेसोपोटामिया। अगेन पॉलिटिकल मैप में यदि हम देखें तो मॉडर्न टाइम में मेसोपोटामिया का एरिया कहाँ होना चाहिए, तो मॉडर्न टाइम में आप देखो तो मेसोपोटामिया वाज लोकेटेड इन द इराक, इन द ईस्टर्न सीरिया एंड द सदर्न टर्की। इन तीन कंट्रीज के अंदर मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन वाज डेवलप्ड। अगेन द ज्योग्राफिकल मैप, दिस इज यूफ्रेटस रिवर, दिस इज टिग्रस रिवर एंड द मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन। थर्टी फाइव हंड्रेड बी सी के अकॉर्डिंग इसको देखें तो सबसे पहले सुमेर यहाँ पे डेवलप होता है इस सिविलाइजेशन का पार्ट जो कि सदर्न पार्ट है। उसके बाद यहाँ पे बेबीलोन जब इम्पोर्टेंट सिटी बनता है तो बेबीलोनिया के नाम से एम्पायर का डेवलपमेंट होता है। और लास्ट में नॉर्थ साइड में यदि आप देखोगे तो असीरियंस हैं उनके द्वारा एक एम्पायर को डेवलप किया जाता है। तो इसमें उसके बाद इसको असीरिया बोला जाता है इस सारे रीजन को। तो इस प्रकार से ये आपके डिफरेंट डिफरेंट जो एम्पायर्स यहाँ पे डेवलपमेंट हुए हैं।
तो ये आपका शुरुआती पार्ट है जहाँ पर सुमेरियन एम्पायर डेवलप हुआ, जिनकी फर्स्ट लैंग्वेज सुमेरी थी। उसके बाद ये बेबीलोन जब इम्पोर्टेंट सेंटर बना तो इसको बेबीलोनिया बोलते थे। और उसके बाद जब असीरियंस आए यहाँ पे तो इस सारे पार्ट को असीरिया के नाम से बोला गया। और ये टिग्रस रिवर, ये यूफ्रेटस रिवर और इनके बीच का ये सारा पार्ट आपका मेसोपोटामिया। नाउ अगेन वी विल फाइंड आउट इन द नेक्स्ट मैप। दिस इज द पार्ट ऑफ द टर्की, द सदर्न टर्की एंड द पार्ट ऑफ द ईस्टर्न सीरिया एंड द पार्ट ऑफ द इराक। और यहाँ पे फिर आपकी पर्शियन गल्फ है, तो ये आप इजीली इसको कनेक्ट कर सकते हो। नाउ विल फाइंड आउट दैट फर्स्ट ऑफ ऑल द सुमेर एंड एक्कड्स के नाम से एम्पायर की शुरुआत होती है। उसके बाद बेबीलोन जब इम्पोर्टेंट सिटी बनता है बिफोर 200 BCE तो बेबीलोनिया के नाम से एम्पायर बनता है। उसके बाद असीरियंस आते हैं तो असीरिया के नाम से एम्पायर डेवलप होता है। सुमेर और अक्कद के साथ जो लैंग्वेज जुड़ी हुई है वो सुमेरियन लैंग्वेज है। यहाँ पे जो लैंग्वेज है वो अकेडियन लैंग्वेज है और यहाँ पे जो लास्ट लैंग्वेज है वो आपकी अरामाइक लैंग्वेज है। तो इस प्रकार से तो डिफरेंट डिफरेंट है यहाँ पे एम्पायर्स डेवलप हुए हैं इस सिविलाइजेशन में, उनके साथ लैंग्वेज भी चेंज होती रही है। तो MCQ लिए ध्यान रखिएगा, जो सबसे पहला जो एम्पायर डेवलप हुआ उसको सुमेर एंड एकेड का नाम दिया गया, जिससे कि सुमेरियन लैंग्वेज जुड़ी हुई है। उसका नेक्स्ट एम्पायर यहाँ पे बेबीलोनियन एम्पायर बनाया, जिसके साथ अकेडियन लैंग्वेज जुड़ी हुई है। उसके बाद असीरिया के साथ जो लैंग्वेज है वो अरामाइक लैंग्वेज है। मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन वाज ए पार्ट ऑफ द डाइवर्स एनवायरनमेंट। तो डाइवर्स एनवायरनमेंट ऑफ दिस सिविलाइजेशन को यदि हम फाइंड आउट करते हैं कि इसका एनवायरनमेंट हाउ द एनवायरनमेंट वाज डाइवर्स, तो नॉर्मली इन नदर्न साइड सिविलाइजेशन हैव द ग्रासलैंड्स वर नोन एज द स्टेपी ग्रासलैंड्स। इन द नॉर्थ ईस्ट साइड द सिविलाइजेशन वाज बिल्ड अप फ्रॉम द माउंटेन रेंज एंड इन द सदर्न साइड इट हैज द डेजर्ट्स एंड दिस इज द यूफ्रेटस रिवर एंड दिस इज द टिग्रिस रिवर। दीज टू रिवर्स आर ओरिजिनेटेड फ्रॉम दीज माउंटेन रेंज एंड द रिवर्स आर फ्लडेड फ्रॉम ईच एंड एवरी ईयर। ड्यू टू दीज फ्लड्स ए फर्टाइल ग्राउंड वॉज डेवलप्ड इन दिस डेजर्टिक पार्ट। दीज ग्रासलैंड्स वॉज वेरी हेल्पफुल फॉर द एनिमल रियरिंग्स एंड दीज माउंटेन्स वर प्रोवाइड द जेंटल स्लोप विद सम प्लेन्स। सो द एग्रीकल्चर वॉज स्टार्टेड इन दिस माउंटेन रेंज अराउंड 600 BCE टू 700 BCE एंड दिस माउंटेन रेंज प्रोवाइड द टू इम्पोर्टेंट रिवर्स टू दिस एरिया यूफ्रेटस एंड टिग्रिस एंड दिस टू रिवर्स मेड पॉसिबल दैट सच टाइप ऑफ सिविलाइजेशन डेवलप्ड इन द डेजर्टिक पार्ट। दीज आर स्टेपी ग्रासलैंड्स Now again if we find out in the map, now we can consider that these are the Jarocas mountain range in northwest part and this is the steppe grasslands part and this is the Euphrates river, this one is Euphrates river and this is the Tigris river and this is the western jo southern part hai, it is a Arabian desert part और इन्हीं के बीच में सारी सिविलाइजेशन का डेवलपमेंट हुआ है। ओके, नाउ दिस इज द मॉडर्न डे इराक। राइज ऑफ द सिविलाइजेशंस, अभी की सिविलाइजेशन के राइज होने में सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट रोल है वो रिवर्स का है, क्योंकि एक डेजर्ट्स के अंदर इस प्रकार की सिविलाइजेशन का राइज कैसे होगा एक बहुत बड़ा सवाल है। तो उसमें सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है वो आपकी रिवर्स का है। एनुअल फ्लड्स ऑन द टिग्रिस एंड यूफ्रेटस रिवर्स ब्रॉड सिल्ट दैट मेड द लैंड आइडियल फॉर फार्मिंग। जो हर साल जो इन फ्लड्स जो रिवर्स के अंदर फ्लड्स आती थी, इन फ्लड्स के द्वारा टिग्रिस और यूफ्रेटस रिवर के द्वारा हर साल इस सिल्ट को वहाँ पर डीकम्पोज किया जाता था, वहाँ पर पुटोन किया जाता था। सिल्ट इज ए मिक्सर ऑफ रिच सॉइल एंड टीनी सॉइल्स। पोटेंशियल फ्लड लेड टू द पॉपुलेशन ग्रोथ एंड द फॉर्मेशन ऑफ विलेज। तो इस प्रकार की जो प्लेंटीफुल फूड लेड टू दी, तो धीरे धीरे इस फ्लड से वहाँ पे जो ग्राउंड्स डेवलप हुए उन ग्राउंड्स में जब इस प्रकार की एग्रीकल्चर प्रोसेस शुरू हुई तो इस एग्रीकल्चर प्रोसेस से जब प्लेंटीफुल फूड वाज प्रोड्यूस तो जिसके कारण यहाँ पे धीरे धीरे पॉपुलेशन की ग्रोथ होती है एंड पॉपुलेशन ग्रोथ लीड टू दी फॉर्मेशन ऑफ विलेजेस लेटर डेवलप्ड इन टू दी वर्ल्ड्स फर्स्ट सिविलाइजेशन। और यही विलेजेज हैं वो बाद में जाकर वर्ल्ड के फर्स्ट सिविलाइज्ड विलेज बने।
तो नॉर्मली किसी भी सिविलाइजेशन में आप देखोगे सबसे पहले वहाँ पे विलेज डेवलप होते हैं, उसके बाद वहाँ पे सिटी का डेवलपमेंट होता है। ये सिविलाइजेशन का कोर्स हमेशा चलता रहता है। इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी यदि आप देखोगे तो सबसे पहले विलेजेस हैं जिनको हम प्री हड़प्पन बोलते हैं, उसके बाद वहाँ पे सिटी लाइफ डेवलप होती है जिसको हम मैच्योर हड़प्पन बोलते हैं, और उसके बाद वहाँ पे दोबारा से विलेजेस आते हैं जिसको हम पोस्ट हड़प्पन बोलते हैं। तो ये सिस्टम आपको यहाँ देखने का मिलेगा कि सबसे पहले जिस सिविलाइजेशन में यहाँ पे गाँव का विकास हुआ, फिर गाँव से जब धीरे धीरे डेवलपमेंट बढ़ता गया तो यहाँ पे सिटीज़ का डेवलपमेंट हुआ। ठीक है। एरीगेशन सिस्टम मेसोपोटामिया सोइल वाज इनिक्वलिटी फर्टाइल विच गेव ह्यूमन रीजन टू सेटल इन द रीजन एंड बिगेन फार्मिंग। तो मेसोपोटामिया का जो सिंपल सा रीजन था कि ये डेजर्ट के अंदर भी ये सिविलाइजेशन इसलिए डेवलप हो पाई क्योंकि बेसिक रीजन है कि मेसोपोटामिया की जो सॉइल है वो बोथ ऑफ द रिवर्स के कारण इतनी फर्टिलिटी गेन कर चुकी थी जिससे कि ह्यूमन यहाँ पे इजिली सर्वाइव कर सकते थे। वाइल मेसोपोटामिया सॉइल वॉज फर्टाइल द रीजन सेमी एरिड क्लाइमेट। ये भी यहाँ की सॉइल है वो बहुत फर्टाइल थी लेकिन यहाँ का जो क्लाइमेट है वो क्लाइमेट सेमी एरिड क्लाइमेट है जिसके कारण यहाँ पर रेनफॉल वो बहुत ही कम होती है। इट इज़ लेस देन 10 इंचेज एनुअली। यहाँ पर वार्षिक रूप से 10 इंच से भी कम रेनफॉल होती है। बट रिवर्स ब्रॉड सिल्ट टू द साउथ। लेकिन जो माउंटेन रेंज से जो दोनों रिवर्स आती हैं यूफ्रेटिस और टिग्रिस वो यहाँ पे सदर्न रीजन तक अपने साथ सिल्ट को लोड करके लाती हैं। फ्लडिंग ऑफ द रिवर्स इन स्प्रिंग ऑफन फ्लडेड स्प्रिंग्स के टाइम जब रिवर्स उफान पे होती हैं तो ज़्यादातर यहाँ पे बाढ़ आती है लिविंग बिहाइंड रिच सॉइल फॉर फार्मिंग जिसके कारण रिवर्स हैं वो अपना जो सिल्ट यहाँ पे डिपॉजिट करती हैं जिससे यहाँ पे पीछे जो सॉइल होती है वो बहुत ही एनरिच्ड होती है, सॉइल बहुत ही फर्टाइल होती है फॉर द फार्मिंग पर्पज। लेकिन इसमें बेसिक एक ही प्रॉब्लम थी कि द प्रॉब्लम वॉज दैट द फ्लडिंग वॉज वेरी अनप्रेडिक्टेबल। जो फ्लडिंग है वो इस साल फ्लड होगी या नहीं होगी, कितनी तेज़ फ्लड आएगी, कई बार फ्लड अल्टरनेट ईयर्स पे आती थी, कई बार फ्लड लगातार आती रहती थी, कई बार फ्लड का भी एक बहुत ज़्यादा होता था। तो यानी कि इस बाढ़ के सारे जीवन वो नहीं बिता सकते थे क्योंकि फ्लड है वो बहुत ही अनिश्चित थी, उसका कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता था। तो इसके लिए ओवर टाइम जैसे जैसे समय बीता गया था फार्मर्स लर्न टू बिल्ड डैम्स एंड चैनल्स। तो किसानों ने यहाँ पे छोटे छोटे तटबंध बनाने सीख लिए, साथ ही उन्होंने यहाँ पे नहरें बनानी सीख ली टू कंट्रोल द सीजनल फ्लड। तो पर्टिकुलर सीजन के अकॉर्डिंग आने वाली इस फ्लड को कंट्रोल करने के लिए, और साथ ही फ्लड के बाद जो यदि नेक्स्ट ईयर फ्लड नहीं आती है तो यहाँ पे पानी को उन्होंने स्टोर करना भी शुरू कर दिया। दे ऑल्सो बिल्ट वॉल्स वाटरवेज एंड डिचेज टू ब्रिंक वाटर टू देयर फील्ड। इसके अलावा उन्होंने इस फ्लड के पानी को अपने खेतों तक पहुंचाने के लिए भी कई प्रकार के तटबंध दीवारें या वाटरवेज या डिचेज को बनाना शुरू कर दिया। वन ऑफ द प्राइम ड्यूटी ऑफ द किंग वॉज टू मेंटेन दीज इसेंशियल वाटरवेज। और यहाँ का इस सभ्यता में जो भी राजा होता था उसकी इसेंशियल ड्यूटी होती थी कि वो इस प्रकार के वाटरवेज को पूरी तरह से मेंटेन करके रखे ताकि यहाँ पे एग्रीकल्चर प्रोसेस को इसी प्रकार से कंटिन्यू रखा जा सके। सो ये फार्मर्स की कुछ एफर्ट्स हैं जिसके द्वारा वो कैनाल सिस्टम के द्वारा अपने खेतों में पानी पहुंचा रहे हैं। देखिए किस प्रकार से ये फिर किस प्रकार से तटबंध वगैरह बनाकर पानी को अलग अलग तरीके से मैनेज किया जा रहा है। और यह मान सकते हो किंग की मेन ड्यूटी है इन सब को मेंटेन करना कि यहाँ पानी जा रहा है इधर जा रहा है, ये सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से कंटिन्यू चलती रहे। दीज आर द इम्पोर्टेंट क्रॉप्स बार्ली जो जो होता है, ये डेट पॉम आपके। वाई लिव इन मेसोपोटामिया इरीगेशन सिस्टम। कि मेसोपोटामिया में लोगों ने रहना शुरू किया तो क्यों किया, तो उसका सबसे बड़ा रीजन था इसका यहाँ का इरीगेशन सिस्टम, द डेवलपमेंट ऑफ द इरीगेशन सिस्टम एंड हाउ द लैंडफॉर्म वाज डेवलप्ड इन मेसोपोटामिया। द एम्बैकमेंट्स प्रोड्यूस्ड बाय बिल्डअप ऑफ सेडिमेंट्स ओवर थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स ऑफ फ्लडिंग। हजारों साल की इस फ्लड्स के कारण जो एम्बैकमेंट थे उन्होंने यहाँ पे जो एक स्पेशल लैंडफॉर्म डेवलप किया। ये स्पेशल लैंडफॉर्म का यदि आप क्रॉस सेक्शन देखते हो तो यहाँ पे देखिए यूफ्रेटस रिवर है। यूफ्रेटस रिवर ने जब लगातार अपने सिल्ट को यहाँ पे डिपॉजिट करती रही, लगातार डिपॉजिट करती रही, तो डिपॉजिट करने के बाद यहाँ पे ये स्पेशल जो लैंडफॉर्म बन गया, एक नेचुरल लीव बन गया, एक नेचुरल रूप से इस नदी के लिए एक तटबंध बन गया जिसकी हाइट ज़्यादा है। तो यहाँ पे आप आराम से टाउन को आप लोग टाउन को बसा सकते हो। साथ ही इस यहाँ की जो लोअरिंग सिस्टम है, यहाँ की जो ज़मीन है वो बहुत ही फर्टाइल है, तो यहाँ पे आप एग्रीकल्चर कर सकते हो इस जगह पे। ये एग्रीकल्चर के लिए मोस्ट सुटेबल एरिया हो जाएगा। साथ ही नीचे का पार्ट है जहाँ पर रिवर डेजर्ट्स की तरफ जा रही है, तो ये स्वाम्पी एरिया क्रिएट हो गया जहाँ पर आप फिशिंग कर सकते हो। तो इस प्रकार से जो ये रिवर्स हैं, इन रिवर्स के नेचुरल फ्लड्स के जो नेचुरल लैंडफॉर्म बना, इसी लैंडफॉर्म ने यहाँ पर इस सिविलाइजेशन को एक बेस प्रोवाइड किया। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि ज्योग्राफी कैसे हिस्ट्री को कनेक्ट करती है, ज्योग्राफी कैसे हिस्ट्री के ऊपर इम्पैक्ट डाल रही है। दैट इज़ वाई अगेन सेइंग दैट हिस्ट्री शुड बी लर्न बाई ज्योग्राफी एंड ज्योग्राफी शुड बी रीड बाई हिस्टोरिकली। तो दिस क्रिएटेड ए हाई एंड सेफ फ्लड प्लेन जिसके कारण एक ऊंचाई के ऊपर एक सेफ फ्लड प्लेन क्रिएट हो गया। मेक एरीगेशन एंड कैनाल कंस्ट्रक्शन ईजी।
जिसके कारण यहाँ पर इरिगेशन फैसिलिटी और जो नहरों का जो निर्माण करना था वो थोड़ा इजी हो गया, जो प्रोवाइड प्रोडक्शन। इसके अलावा ये हाइट बढ़ने से आसपास के इलाके से इसको एक प्रोडक्शन भी प्रोवाइड करते थे। द सराउंडिंग स्वाम्प्स वर फुल ऑफ फिश एंड वाटरफॉल, जो स्वाम्पी एरिया था वो लगातार फिश और वाटरफॉल से भरा हुआ था, तो इससे भी बहुत हेल्प होती थी यहाँ पे उनके। दीज आर ऑल्सो ए वाइटल रिसोर्स। रीड्स प्रोवाइडेड फूड फॉर शीप्स एंड गोट्स, सॉरी। इसके अलावा जो रीड्स वाला पार्ट है, जो स्वाम्पी एरिया है जहाँ पे रीड्स होती हैं, वो आपको शीप्स एंड गोट के लिए फूड भी प्रोवाइड करता है। रीड्स ऑल्सो वर यूज एट बिल्डिंग रिसोर्सेज। इसके अलावा रीड्स हैं वो आपके रिसोर्स बिल्डिंग में भी काम आती हैं, संसाधनों के निर्माण करने में भी काम आती हैं। तो दिस इज हाउ द सिस्टम हेल्प दिस सिविलाइजेशन टू फ्लरिश। तो दिस इज हाउ द ज्योग्राफी ऑफ द मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन इज एसोसिएटेड विद द लाइफ ऑफ दिस सिविलाइजेशंस। थैंक यू फ्रेंड्स।